हेलो गाइस, खान ऑटो वर्क में आपका स्वागत है। आज आ चुकी है हमारे पास में जुपिटर 110 सीसी टीवीएस की। और इसके आगे चक्के में से आवाज़ आ रही थी बहुत ही ज़्यादा। कभी कभी जब चक्का जाम भी हो जा रहा था तो मैंने इसका चक्का खोल के देखा। जब पहिया खोला तो उसका जो एक बैरिंग होता है, बैरिंग इसका बिल्कुल टूटा हुआ था। ये अंदर वाली कॉलर आपके सामने है और बाहर वाली कॉलर इसके अंदर ही है। और ये दूसरी साइड का बैरिंग है, वो भी बिल्कुल इसमें फंस चुका था, तो वेल्डिंग से मैंने निकलवाया। तो अब देखते हैं चक्का चला के कैसा चलता है हमारा। तो प्लीज़ आप लोग ध्यान रखें, अगर आपके आगे आगे चक्के में पिछले चक्के में आवाज़ आ रही है तो उसको बैरिंग एक बार चेक करा लें। कई बार हमारा बैरिंग टूट जाता है और हमारे को पता नहीं लगता, बबलिंग हमारी गाड़ी करती है। और आपकी गाड़ी अगर अनबैलेंस हो रही है फिर भी आप एक बार बैरिंग चेक ज़रूर करा लें। थैंक यू। लाइक